अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ राबिया ताहिर और आज मैं आपको बताती चलूँ कि जो पाकिस्तान की तारीख में आज तक ना हुआ वो पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने कर दिखाया। इतनी जल्दी तो दुबई, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा जैसे डेवलप कंट्रीज़ में भी नक्काशी आब नहीं होती जितनी जल्दी हमारी वज़ीर आला और उनकी टीम ने लाहौर को क्लियर कर दिया। जो लोग कह रहे हैं कि लाहौर लावारिस हो गया है, तो मैं उनको बताती चलूं कि पंजाब की बेटी मरियम नवाज़ साहिबा ने बारिश के 44 साला रिकॉर्ड को चंद घंटों में ही शिकस्त दे दिया। और अगर अब भी कुछ लोग कहते हैं कि लाहौर लावारिस हो गया है, तो ज़रा सोचिए।